माननीय सांसद जी की जानकारी के लिए कहना चाहूंगा, आज रेलवे करीब 1.5 लाख लोगों को रोजगार देने के लिए एक बहुत ही ट्रांसपेरेंट प्रोसेस से रिक्रूटमेंट का प्रोसेस कर रही है। आज आप जानिए एनटीपीसी कैटेगरीज हो, ग्रुप डी की कैटेगरी हो, कितना ट्रांसपेरेंटली कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन हो रहा है। कहीं पर भी पूरी तरह से चौकन्ने हम लोग की बाई चांस कोई दलाल बीच में आके प्रॉब्लम भी करना चाहे, उनके ऊपर भी एक्शन लिया जा रहा है। और जो पुराने वेट लिस्टेड कैंडिडेट्स थे, उसमें करीब 70% कैंडिडेट्स को ऑलरेडी दिया जा चुका है। क्वेश्चन नंबर